हेलो बच्चों। तो बच्चों आज हम जाने वाले हैं मिट्टी भरने के लिए। कहाँ पर जाने वाले हैं? हम तो जंगल में जाने वाले हैं। चलो चलो बच्चों, ले चलते हैं ट्रैक्टर को। चलो ड्राइवर, लेट्स गो। ओह नो, ये देखो बच्चों, यहाँ पर क्या मिला हमको रास्ते में। अरे अरे, ये देखो, ये तो व्हील है। ये किसका व्हील है? चलो चलो उठा लो और ट्रैक्टर की ट्रॉली में लोड कर लेते हैं। चलो चलो, लेट्स गो। ओह नो, ये देखो बच्चों, यहाँ पर क्या आ गया रास्ते में। अरे अरे, ये देखो, ये क्या है? तो साइकिल है। अरे अरे, रास्ते में किसने रख दी? वाह, ये तो बहुत बढ़िया है साइकिल। इसका तो पेडल ही नहीं है और इसका मोड़ने वाला पार्ट भी नहीं है, तो ये कैसे चलेगा? तो बच्चों चलो, इसको भी हम लोड कर लेते हैं ट्रैक्टर की ट्रॉली में। चलो चलो, लेट्स गो। वाह, ये देखो बच्चों, यहाँ पर क्या है जंगल में। वाह, नए नए खिलौने। चलो चलो, निकालते हैं बाहर। वाह, ये क्या है? ये तो भारत पेट्रोलियम टैंक। चलो चलो, इसको बाहर निकालो। ये देखो, ये देखो बच्चों, बहुत पावर वाला है। तो बच्चों, ये पेट्रोल ले जाते वक्त चोरों ने चुरा लिया होगा। तो बच्चों चलो, इसको अभी हम रखते हैं साइड में अभी। ओके, और देखते हैं क्या है जंगल में। वाह, ये देखो, ये क्या है? डंप ट्रक। ओहो, इसको तो किसी ने और चुरा लिया। इसका तो बॉडी पार्ट भी नहीं है। चलो चलो, आ जाओ। इसको भी चोर ने चुरा लिया होगा। और देखते हैं। वाह, ये देखो, एरोप्लेन और हेलीकॉप्टर। अरे अरे, ये तो क्रैश होके गिर गए होंगे यहाँ पर। ये देखो, काफ़ी जंगल में। चलो आ जाओ जल्दी जल्दी। ये देखो बच्चों, वेरी गुड। चलो बच्चों, इसको भी रख लेते हैं यहाँ पर। और चलो, ये देखो बच्चों, यहाँ पर तो साइकिल अपने आप उतर गए यहाँ पर। चलो चलो, इसको भी उतारते हैं व्हीकल को। ओके, तुम अब यहाँ पर रहो। वाह, ये देखो, यहाँ पर तो पानी है। ये किसके लिए रखा है पानी यहाँ पर? हो सकता है यहाँ पर चूहे पानी पीते होंगे। ओके, कोई बात नहीं, पड़ा रहने दो। चलो, बूम बूम बूम। तो बच्चों, ये देखो, फाइनली हम पहुँच गए मिट्टी भरने के लिए। और यहाँ पर भी पानी है। ओह, पानी में क्या है? बोर है। देखो देखो, दो दो बोर है। वाह, डुबू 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 डुबू। ओके, बोर भी खा लो। चलो चलो, यहाँ पर तो जेसीबी नहीं है। अभी ट्रैक्टर को यहाँ सही लगा देते हैं। चलो, जेसीबी को ढूंढने चलते हैं। चलो चलो। वाह, ये देखो बच्चों, यहाँ पर जेसीबी है। ये देखो, जंगल में चला गया जेसीबी। चलो चलो ड्राइवर, लेट्स गो। बूम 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 बूम। ओके ओके, चलो चलो, मिट्टी भर लेते हैं। चलो जल्दी जल्दी। बूम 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 बूम। ओके ओके, ये वाली मिट्टी भरेंगे। चलो चलो, ट्रैक्टर रिवर्स ले लो। बूम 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 बूम। ओके, स्टॉप। चलो चलो, मिट्टी भरो जल्दी जल्दी। बूम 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 बूम। बूम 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 बूम। ये देखो, वाह, जेसीबी सुपर, बहुत पावरफुल जेसीबी है। और ये देखो, हमारा ट्रैक्टर फुल लोड हो चुका है। तो बच्चों चलो, अभी हम ले चलते हैं इसको खाली करने के लिए बहुत दूर। चलो चलो, लेट्स गो ड्राइवर। बूम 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 बूम। अरे अरे बच्चों, ये देखो, ये तो कीचड़ में चला गया ट्रैक्टर।
चलो चलो चलो। और नो बच्चों ये देखो, हमारी मिट्टी भी डूब गया और ट्रैक्टर भी फंस गया। चलो चलो धक्का लगाते हैं। अरे अरे बच्चों ये देखो, ओ नो, अरे अरे डमर ट्राली भी छूट गया। अरे अरे महेंद्र ट्रैक्टर क्या करा आपने, देखो देखो बच्चों। चलो धक्का मारते हैं। ये देखो बच्चों पानी में होके जा रहा है। वाह ये देखो बच्चों, यहाँ पर तो बहुत सारा पानी जा रहा है, देखो देखो। अरे अरे ये तो पानी में होके जाने वाला है। चलो चलो। चलो अभी हम यहाँ पर खाली करते हैं। चलो चलो खाली कर लो। ओ नो, तो ट्राली चला गया। चलो चलो जोड़ करते हैं। ओके। ये देखो बच्चों, यहाँ पर तो खिलौना भरे ट्रक जा रहा है, देखो देखो। नो नो नो, इधर तो गिर गई है ट्रक। चलो चलो। तो ये तो पानी में होकर जाने वाला है। ये सबका प्लेट भी देखिएगा, ये देखो। और सारे खिलौने भर गए इससे, ये देखो। चलो चलो। अरे अरे बच्चों ये देखो, ट्रक तो फंस चुका है, फिर भी जा रहा है धीरे धीरे। चलो तो धक्का मारो, जल्दी जल्दी धक्का मारो। वाह ये देखो ट्रक तो निकल गया है।